दोस्तों नमस्कार, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आप ये देख सकते हैं हमारे पास एक सुपर स्प्लेंडर बाइक खड़ी है और कस्टमर का कहना ये है बाइक का सेल्फ काम नहीं कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि हमने इग्निशन स्विच को ऑन रखा है, देख सकते हैं, लेकिन इनका कहना है कि सेल्फ नहीं काम कर रहा है। तो देखिए हम सेल्फ स्विच को भी प्रेस कर रहे हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। तो आप साउंड का सुनो, पहले इसका साउंड क्या है आप सुन रहे होंगे शायद, कट कट की आवाज़ करके आ रही है। तो इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम इसका सेल्फ मोटर में है। तो फटाफट अभी हम आपको दिखाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है कहाँ से। पहले हम सेल्फ मोटर को खोलते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो आप देख सकते हैं कि हम सेल्फ मोटर का बोल्ट खोल चुके हैं, लेकिन उसको निकालने में थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम ये होता है, सुपर टाइप 5 में इसका साइलेंसर मोटर को टच करता है निकालते समय। तो इसके लिए हमें साइलेंसर को भी ओपन करना पड़ेगा। साइलेंसर पहले ओपन कर लेते हैं, उसके बाद फिर दिखाते हैं आपको। देख सकते हैं कि हमने साइलेंसर को ओपन कर लिया है और अभी मोटर को निकालने में कोई परेशानी नहीं होगी, वो आसानी से निकल जाएगी। आप देख सकते हैं निकल भी चुकी है। तो पहले फटाफट सिर्फ मोटर को करते हैं ओपन, फिर आपको दिखाते हैं एक्चुअली में प्रॉब्लम है क्या इसमें। ओपन करो, ये फ्रंट साइड है, बैक साइड खोलो उसका। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने सेल्फ मोटर को भी खोल लिया है और इसमें जो कार्बन की सेल्फ कार्बन, ये छोटा छोटा आप देख सकते हैं सेल्फ कार्बन है इसका, ये पूरी तरह से बर्न हो चुका था। बर्न यानी बिल्कुल जल चुका था और इसके जलने की वजह से ये सप्लाई नहीं दे पा रही थी, निगेटिव पॉइंट भी। तो आप देख सकते हैं कार्बन में कोई विशेष खराबी नहीं है, लेकिन ये स्क्रू शायद ढीला होने के कारण या फिर और किसी प्रॉब्लम से पूरी तरह से जल गया और ये काम नहीं कर रहा है। तो फटाफट इसको हम अभी चेंज करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं सेल्फ मोटर को स्टार्ट करके। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि हमने इसमें नया कार्बन डाल दिया है। तो फ्रेंड्स हमने मोटर को कर लिया है कंप्लीट। अभी लगाते हैं बाइक पे, उसके बाद फिर आपको सेल्फ का इस्तेमाल करके दिखाते हैं। लगा भाई, फिट करो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने बाइक में सेल्फ मोटर को अटैच कर लिया है, उसको टाइट कर लिया है। तो सब इसको ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि सेल्फ काम करेगा बाइक का। ये हमने स्विच को ऑन कर लिया है और आप देखेंगे हम सेल्फ का बटन प्रेस करेंगे और बाइक आपको स्टार्ट मिलेगी। अभी हमने साइलेंसर को नहीं लगाया, इसलिए आप बाइक का आवाज़ भी कुछ अलग सुन सकते हैं। तो ये होता है लाइव ट्रीटमेंट। हमने बाइक का ट्रीटमेंट किया और आपको दिखाया एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या था। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ऐसी टेक्निकल वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।